नमस्कार दोस्तों। बदलते मौसम का असर और साथ ही आने लगती है सर्दी खांसी की फिक्र। कभी नाक बंद तो कभी गले में खराश। ये छोटी मोटी परेशानियां हमारा सारा दिन खराब कर देती हैं। लेकिन घबराइए नहीं दोस्तों, क्योंकि आज हम आपके लिए लाए हैं दादी नानी के नुस्खे जो आपको दिलाएंगे सर्दी खांसी से राहत, वो भी बिना किसी तकलीफ के। जी हां, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे घरेलू उपायों की जो सदियों से हमारे घरों में इस्तेमाल होते आ रहे हैं और सर्दी खांसी से लड़ने में कारगर साबित हुए हैं। तो फिर देर किस बात की, आइए जानते हैं इन असरदार नुस्खों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं अदरक की। जी हां, वही अदरक जो आपके खाने का स्वाद बढ़ाता है, वो आपकी सेहत का भी ख्याल रखता है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो सर्दी खांसी से लड़ने में मदद करते हैं। तो फिर बनाइए अदरक का गर्मा गर्म काढ़ा और भगाइए सर्दी खांसी की चिंता। अदरक का काढ़ा बनाना बेहद ही आसान है। 1 कप पानी में आधा इंच अदरक कूटकर डालें और 5 से 7 मिनट तक उबलने दें। फिर इसे छानकर गर्मागर्म पिएं। आप चाहें तो स्वाद के लिए इसमें थोड़ा सा गुड़ या शहद भी मिला सकते हैं। ये काढ़ा सिर्फ सर्दी खांसी ही नहीं, बल्कि गले की खराश, बंद नाक और सिर दर्द में भी राहत दिलाता है। अब बारी है हल्दी की, जो अपने एंटीसेप्टिक गुणों के लिए जानी जाती है। जी हां दोस्तों, हल्दी सिर्फ खाने का रंग ही नहीं निखारती, बल्कि आपके गले को भी इन्फेक्शन से बचाती है। इसके लिए हमें बनाना होगा हल्दी वाला पानी। 1 गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चुटकी नमक मिलाएं। इस पानी से दिन में 2-3 बार गरारे करें। हल्दी आपके गले की सूजन को कम करेगी और नमक बैक्टीरिया को पनपने से रोकेगा। तो देर किस बात की, आज से ही शुरू कीजिए। हल्दी वाले पानी से गरारे और अपने गले को इन्फेक्शन से दूर रखिए। चैप्टर 3, सेंधा नमक। बंद नाक खोले, सांस लेना करे आसान। सर्दी खांसी में अक्सर नाक बंद होने की समस्या भी हो जाती है। ऐसे में सेंधा नमक आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। सेंधा नमक में मौजूद मिनरल्स नाक की सूजन को कम करने में मदद करते हैं। तो लीजिए 1 गिलास गुनगुना पानी और उसमें आधा चम्मच सेंधा नमक मिलाएं। अब इस पानी को अपनी हथेली में लेकर धीरे धीरे नाक में खींचें। इससे आपको बंद नाक से तुरंत राहत मिलेगी। ध्यान रहे, इस प्रक्रिया को ध्यान से करें और पानी नाक के बहुत अंदर न जाने दें। चैप्टर 4, अदरक और शहद का मिश्रण खांसी को जड़ से मिटाए। अगर आपको बार बार खांसी आ रही है तो अदरक और शहद का मिश्रण आपके लिए बेहद फायदेमंद साबित होगा। शहद अपने एंटीबैक्टीरियल गुणों के लिए जाना जाता है, जो गले को शांत करता है और खांसी से राहत